हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे टेस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में, जो ड्राई कफ सिरप के लिए रहती है। इसका कंपोजिशन रहता है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनेरामिन मैलिएट, साथ ही फेनाइलफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड रहता है। इसकी जो एमआरपी रहती है लगभग 110 की एमआरपी में मेडिकल स्टोर पे इजीली अवेलेबल रहती है। बात करेंगे इसके यूज़ के बारे में। इस सिरप का यूज़ सूखी खांसी आना, गले में खराश रहना, सर्दी जुकाम रहता है या रनी नोज़ है, इन सभी कंडीशन में ये सिरप अच्छा काम करती है। इसका जो डोज रहता है 10 ml आप दिन में 2 से 3 टाइम यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू।